Very good morning, dear guys. Welcome to the class. Today we are going to continue the story, The Thief's Story, written by Ruskin Bond. Okay, in our last one class, we have seen Anil took the thief to his room, yes, and taught him to cook and to write his name. Okay, even he promised him to teach him to write whole sentences and adding numbers. Later on, let's see what happens. It was quite pleasant working for Anil. Look at there, and on page number 9, last one para. It was quite pleasant working for Anil. Quite pleasant. Here, the thief was happy. The thief was happy to work for Anil. Yes, working for Anil. He was quite happy. Oh, बहुत खुश था अनिल के लिए, उसको काम करने में मजा आ रहा था. ओके, वाई? एज वी हैव सीन दैट ही वॉज टीचिंग हिम, और ही टॉट हिम टू कुक, देन ही टॉट हिम टू राइट हिज नेम, देन ही वॉज टीचिंग हिम टू राइट होल सेंटेंसेस एडिंग नंबर्स, एंड दैट्स वाई इट वॉज क्वाइट प्लीजेंट फॉर हिम टू वर्क फॉर अनिल. ओके, सो देन लेट्स सी. आई मेड द टी इन द मॉर्निंग एंड देन वुड टेक माई टाइम buying the day's supplies, usually making a profit of about a rupee a day. So look at then again, another reason he said why he was happy to work for Anil, or why he was pleasant, quite pleasant working for Anil. The first one is he was learning. Okay, he was learning to write. Okay, besides what is the second one reason? He was making a profit of a rupee per day. Okay, a day from buying supplies. Okay, from buying supplies, days supplies. So due to these two reason, the thief was happy, quite pleasant working for Anil. Okay, so if it is asked why he was quite happy or pleasant working for Anil, so here you can say that why, because he was learning to write his name or write whole sentences. Besides, he was learning to add numbers. Moreover, he was making a profit of a rupee a day from buying days supplies means har din ka jo supply hota hai vegetables se leke etc groceries, so from that he was getting or making profit of a rupee per day. So that's why the thief said it was quite pleasant for him to work for Anil. Okay, so then I think he knew I made a little money this way, but he did not seem to mind. Besides, the third one thing is that Anil knew that, yes, but did not mind. So there again you can mention this third one reason is that one again. Okay, tisra bhi karan hai ki Anil did not mind it, though he knew that he was making money, a little money, bhali wo thoda bahut paisa bana raha tha, liye Anil janta bhi tha, but he said nothing, lekin wo kuch nahi bolta hai, mind nahi karta hai. So these are the three reasons which made him happy to work for him, yes, work for Anil. So let's see later on what happens there. Anil made money by fits and starts, as we have seen already in the plot. Yes, while dealing with the plot there, we have seen Anil was making money by fits and starts. Fits and starts, that mean in irregular way mein wo apna paisa banata tha, kabhi bahut zyada to kabhi kuch bhi nahi. So that way is called by fits and starts. Okay, earning money in irregular way. Okay, in odd way we can say. He would borrow 1 week. अब देखो why it was called by fits and starts. Okay, उसका reason भी यहाँ दिया हुआ है. He would borrow 1 week, lend the next. कभी वो पैसा borrow करता था तो कभी lend करता था. He kept worrying about his next check.
ही केप्ट वरिंग, हमेशा ही वॉज वरीड फॉर द नेक्स्ट चेक, अगला जो चेक आने वाला रहता था उसके लिए हमेशा ये चिंता में रहता था। बट एज सुन एज द नेक्स्ट चेक अराइव्ड, ही वुड गो आउट एंड सेलिब्रेट। सो एज सुन एज, जैसे उसका नया चेक आता था, दूसरा चेक आता था, ही वुड गो आउट एंड सेलिब्रेट, बाहर जाता था और मस्त सेलिब्रेट करके आता था। यस, इट सीम्स ही रोट फॉर मैगजीन्स, अ क्वीर वे टू मेक अ लिविंग, इट सीम्स। एंड हियर द थीफ सेड दैट इट इज रियली क्वाइट ऑड वे टू मेक अ लिविंग। क्वीर मीन्स स्ट्रेंज, अजीब, एक अजीब तरीका था जिंदगी जीने का। बोरिंग मनी अ वीक, लेंडिंग मनी द नेक्स्ट, वरिंग फॉर द चेक एंड इफ इट अराइव्ड स्पेंड ऑल। सो दिस इज रियली अ क्वीर वे ऑफ लिविंग दैट मेक सरप्राइज्ड टू द थीप, जिसने सरप्राइज कर दिया थीप को। यस रियली इट वॉज सरप्राइजिंग और रियली ऑड वे ऑफ लिविंग, एक अजीब ही तरीका था उसका जिंदगी जीने का। एंड बाय दैट हियर द थीप सेड दैट बाय दिस ही अंडरस्टूड दैट ही वॉज राइटिंग समथिंग फॉर मैगजीन। एज आई टोल्ड यू, ही वॉज राइटर, वो एक राइटर थे जो मैगजीन्स के लिए, पब्लिशर्स के लिए लिखा करते थे। So and by that he was earning money. So that's why here he says the way he was living was really odd, queer. One evening he came home with a small bundle of notes. अभी एक दिन की बात है, he came home with a small bundle of notes, as I told you in the introductory part. One day he came with a small bundle of money, means notes, saying he had just sold a book to a publisher and said to the thief, Hari Singh ko kehte hai ki he's just sold a book to a publisher, ki usne ek kitab publisher ko becha hai. And at night I saw him tuck the money under the mattress, and that night he kept the money, tuck matlab rakhna, okay, he kept the money under the mattress. मीन्स अब मैट्रेस के अंदर रखा, दैट मीन्स ही हैड नो अलमेरा, मतलब उसके घर में कोई अलमारी भी नहीं थी या फिर कोई तिजोरी जिसे हम कहते हैं, ऐसी कोई चीज़ नहीं थी कि जहां वो पैसा रख सके। वेरी सिंपल लाइफ ही वॉज लिविंग, बहुत ही सिंपल लाइफ वो वहाँ जी रहा था। कौन? अनिल, एक अजीब तरीके से। सो दैट नाइट व्हाट हैपन, ही केप ऑल द मनी दैट ही ब्रॉट दैट डे, ही केप ऑल द मनी अंडर द मैट्रेस, ओके, उस अपने मैट्रेस में जो बिछाना था, उसका जो गद्दा था, उस गद्दे के नीचे रखता है। एंड देन अब देखो क्या हुआ उसके बाद, ये थीप क्या करता है। एज वी हैव सीन ही वॉज वेरी डिटरमाइंड टू रॉब हिम, ही केम और ही स्टेड विद हिम जस्ट टू रॉब हिम, क्योंकि उसको लूटने के लिए ही वो उसके घर में रह रहा था। तो अब देखो ये जब पैसा देखता है तो उसको रॉब करता है या नहीं करता, लेट्स सी। आई हैड बीन वर्किंग फॉर अनिल फॉर ऑलमोस्ट अ मंथ, लगभग एक महीना होते आ गया था। द थीप वॉज वर्किंग फॉर अनिल फॉर ऑलमोस्ट अ मंथ एंड अपार्ट फ्रॉम चीटिंग ऑन द शॉपिंग हैड नॉट डन एनीथिंग इन माई लाइन ऑफ वर्क। मीन्स हियर ही सेज फॉर अ होल मंथ, पूरा एक लगभग ऑलमोस्ट अ मंथ हैड गॉन, लगभग एक महीना जा चुका था। द थीप हरी सिंह हैड डन नथिंग ऑफ हिज लाइन एक्सेप्ट चीटिंग ऑन शॉपिंग। वो शॉपिंग में जो डे सप्लाईज में जो एक रुपया पर डे लगभग कमा रहा था, मतलब प्रॉफिट बना रहा था, उसके अलावा अपनी लाइन का मीन्स ऑफ हिज प्रोफेशन ही हैड डन नथिंग। उसका प्रोफेशन का, चोरी वाला जो प्रोफेशन था, उसमें उसने कुछ भी नहीं किया था। यस, सो दैट ही सेड हियर एक्सेप्ट चीटिंग ऑन शॉपिंग ही हैड डन नथिंग ऑफ हिज लाइन, नथिंग ऑफ हिज प्रोफेशन, नथिंग ऑफ हिज दैट प्रोफेशन ऑफ रॉबिंग। ओके, रॉबिंग का जो, चोरी करने का जो इसका जो प्रोफेशन था, उसमें उसने कुछ भी नहीं किया था।
I had every opportunity for doing so. And look at there, he said he had every opportunity he had to do so. और उसके पास ऐसा करने का बहुत मतलब every opportunity he had, बहुत सारी opportunity उसके पास थी. Why? Because Anil had given him a key to the door. Because Anil had given him keys to the door. क्योंकि उसके घर में आने जाने का जो door था उस घर की चाबियां इसको वो दे रखा था. किसे? हरी सिंह को. And हरी सिंह had the keys to the door. That means he had every opportunity to rob Anil. The thief Hari Singh had every opportunity to rob Anil, but he did not. Why? Let's see. I could come and go as I pleased. मतलब जब चाहे तब वो आना जाना कर सकता था to the room of Anil. Anil के रूम में वो कभी भी आना जाना कर सकता था. Why? Because he had keys. He has key to the door of his room and he was the most trusting person I had ever met. And here the thief Hari Singh said, yes, Anil was the most trusting person he had ever met. इसने आज तक जितने भी लोगों से मिला था उन सब में सबसे ज्यादा विश्वासु अगर कोई व्यक्ति था तो that was Anil. There he said he was the most trusting person that he had ever met. जितने भी लोगों से आज तक मिला था सब में मोस्ट ट्रस्टिंग पर्सन अगर कोई था सो दैट वॉज अनिल. ओके. एंड मे बी ड्यू टू दिस और इसी रीजन की वजह से होगा या कारण होगा कि दैट दो ही हैड एवरी अपॉर्चुनिटी टू रॉब हिम बट ही डिड नॉट. लेकिन वो नहीं करता है. चोरी करने के पूरे चांसेस इसके पास होते हैं बट ही डिड नॉट डू दैट. लेकिन वो नहीं करता है. Then let's see what happened later on. And that is why it was so difficult to rob him. And as a month, almost a month had gone, he had done nothing of his line. Yes, and that's why here he said it was so difficult for him. Besides, he said as he was the most trusting person that he had ever met. And that's why here he said it was so difficult for him to rob Anil. अनिल को रॉब करना इसीलिए वो कह रहा है कि बहुत ज़्यादा दिक्कत वाली बात थी. वाई? बिकॉज ही वॉज द मोस्ट ट्रस्टिंग पर्सन दैट ही हैड एवर मेट. ये चोर आज तक जितने भी लोगों से मिला था उन सब में मोस्ट ट्रस्टिंग पर्सन अगर कोई था तो वो अनिल. और इसीलिए कह रहा है कि इट वॉज वेरी डिफिकल्ट फॉर हिम टू रॉब अनिल. और इसलिए कहता है कि अनिल को रॉब करना मेरे लिए सबसे बड़ी दिक्कत वाली बात थी. वेरी डिफिकल्ट इट वॉज फॉर हिम. It is easy to rob a greedy man. And then he explained क्यों it was क्यों ये उसके लिए difficult था. वो कहते हैं कि if he was a greedy, अगर वो greedy होता so it was easy to rob. क्योंकि greedy आदमी को rob करना आसान होता है. It is easy to rob a greedy man because he can afford to be robbed. Greedy man को rob करना आसान है. क्यों? क्योंकि greedy man afford to be robbed. वो afford भी करता है rob करना. Yes, मतलब ग्रीडी आदमी को लूट भी लिए तो कोई फर्क नहीं पड़ता. ही अफोर्ड. बट इट इज डिफिकल्ट टू रॉब अ केयरलेस मैन. लेकिन एक केयरलेस आदमी को रॉब करना इट इज वेरी डिफिकल्ट. बहुत डिफिकल्ट होता है किसी केयरलेस आदमी को रॉब करना. अब क्यों केयरलेस आदमी को रॉब करना क्यों डिफिकल्ट होता है? केयरलेस आदमी को तो हम इजीली उल्टा रॉब कर सकते हैं क्योंकि उसका तो कोई ध्यान ही नहीं होता है. बट यहाँ वो कहता है कि नो, इट इज रियली वेरी डिफिकल्ट टू रॉब अ केयरलेस मैन. व्हाई? बिकॉज समटाइम्स ही डजंट इवन नोटिस ही हैज बीन रॉब्ड. व्हाई? बिकॉज समटाइम्स ही इवन डजंट नोटिस. कभी कभी तो इंसान नोटिस भी नहीं कर पाता कि दैट ही हैड बीन रॉब्ड, कि वो उसको रॉब कर लिया गया है. ही नेवर नोटिस, समटाइम्स इवन ही डिड नॉट नोटिस. एंड दैट्स व्हाई एंड दैट टेक्स ऑल द प्लेजर आउट ऑफ द वर्क. और जब वो नोटिस ही नहीं करता, चोरी हुई ऐसा समझ में ही नहीं आता, सो देयर वुड बी नो प्लेजर ऑफ रॉबिंग सच पर्सन. तो ऐसे व्यक्ति को रॉब करने का जो आनंद होता है वो आनंद ही नहीं मिलता है. एंड दैट्स व्हाई ही देयर ही सेड इट इज रियली डिफिकल्ट टू रॉब अ केयरलेस मैन. यस, केयरलेस आदमी को रॉब करना इसीलिए दिक्कत होता है क्योंकि समटाइम्स दैट पर्सन इवन डिड नॉट नोटिस दैट ही हैड बीन रॉब्ड. एंड दैट्स व्हाई द प्लेजर ऑफ रॉबिंग गॉन आउट ऑफ द वर्क. यस, इट वुड बी आउट ऑफ द वर्क.
Yes, there would be no pleasure of robbing the such person. And that's why there he said, it is really difficult to rob a careless man. Well, it is time. Okay, whatever the explanation he gave here, why it was difficult for him to rob Anil. So by this we can say, there are two reasons he mentioned there for difficulty in robbing him. And what is that? The first one is, he was the most trusted person in the world that he had ever met. Second one is, he was careless man. Okay, here we can say that. And that's why there he said it was really difficult for him to rob a careless man, because sometimes he did not notice that he had been robbed. And that's why it was difficult for him to rob Anil. Okay, these two reasons can be mentioned there why it was difficult for him to rob Anil. Then look at there what happens later on, whether he rob him or not. Let's see. Well, it is time I did some real work. Then there he said, yes, this is the real time to rob him. Yehi bilkul sahi samay hai usko lootne ke liye, to do his real work, I told myself. That means here the thief Hari Singh told himself that yes, this was the real time to rob him. Yes, then I am out of practice. And there, as we have seen, for almost a month he had done nothing of his line. And that's why here he said he was out of the practice of robbing. वो जो robbing उसकी जो practice थी, pickpocketing जो था, तो लगभग एक महीने से वैसा कुछ नहीं कर रहा था. So and if I don't take the money, he will only waste it on his friends. Look at that again. Third one reason he mentioned there. The first one, he was the most trusted person that he had ever met. Second one, he was careless man, so it was difficult to rob him. Third one is, look at that, it is given. Why? If he didn't rob him, he would waste all the money on his friends. Here he said, or he gave the clarification for robbing him. कि उसको रॉब करने का उसने यहाँ क्लैरिफिकेशन दिया है कि क्यों वो उसे रॉब करता है. Why what is the reason that he decided to rob him? So here the reason is, there he said that if he did not rob him, he would spend all the money on his friends. On his friends, that we have already seen earlier, how he missed the queer way of living of Anil. Borrow money sometimes, lend money the next week. Sometimes he wait for the check, and if it comes, he spend all. So the queer way of his living. Yes, that was the reason that he decided to rob him. Okay, let's see what is given there. If I don't take the money, he will only waste it on his friends. Okay, look at that. The reason he gave why he decided to rob him. After all, he doesn't even pay me. Then the second one reason here he gave why he decided to rob him. The first one reason is, if he did not rob him, he would pay all the money on his friends. Secondly, there he said, even after a month, he had not paid him. And that's why, with giving these two reasons, he decided to rob Anil. Okay, so I hope you have got up to here very well. Now let's see what happened that night, whether he robbed him or not. Anil was asleep that night. Okay, a beam of moonlight stepped over the balcony and fell on the bed. Okay, that night Anil was asleep. Anil soya hua tha. A beam of moonlight stepped over the balcony. Beam of moonlight outside. The moon was very clear, so there was a beam, a ray. Means beam, and actually जो सूर्य चांद की जो किरणें होती है उसकी जो एक beam आती है, एक ray आती है, that is called here the beam of moonlight. The beam of moonlight fell over or stepped over the balcony. Balcony के ऊपर वो moonlight आ चुकी थी, and fell on the bed, और उसकी bed के ऊपर भी गिर रही थी. What? The moonlight or the beam of moonlight. I sat up on the floor, as he decided to rob him that night. उसने सोच लिया था कि it is the real time to work. Yes, it is time to do his real work. आज उसका real work करने का, चोरी करने का बिल्कुल सही समय है, वही रात है, ऐसा वो सोचकर decide कर चुका था. So he sat up on the floor, considering the situation means thinking about the situation.
ओके वेदर ही वुड डू और नॉट, ओके कि वो करे या ना करे. सो इस बारे में सोच रहा था. इफ आई टुक द मनी, अब अगर मैंने पैसे चुराया, आई कुड कैच द 10:30 एक्सप्रेस टू लखनऊ. 10:30 एक्सप्रेस, ओके 10:30 एक्सप्रेस, 10:30 एक्सप्रेस टू लखनऊ. ओके देयर ही सेड, मींस ही मेड अ प्लान, एक प्लान बनाता है सारे बिल्कुल सोच समझ के. इफ देयर ही सेड, इफ आई गॉट द मनी, मींस इफ आई रॉब द मनी, ही कुड कैच 10:30 लखनऊ एक्सप्रेस, एक्सप्रेस टू लखनऊ. ओके एक्सप्रेस टू लखनऊ. ओके 10:30 एक्सप्रेस, जस्ट रिमेंबर दिस टाइम, ओके द नेम ऑफ दैट एक्सप्रेस, ये एक्सप्रेस का नाम है 10:30 एक्सप्रेस टू लखनऊ. ओके सो देयर ही डिसाइडेड टू दैट, और ही थॉट दैट इफ ही रॉब द मनी नाउ ही कुड कैच द ट्रेन, कैच द ट्रेन नेम्ड 10:30, द 10:30 एक्सप्रेस टू लखनऊ. स्लीपिंग आउट ऑफ द ब्लैंकेट आई क्रेप्ट अप टू द बेड. सो With that planning, he crept out of his blanket. अपनी ब्लैंकेट से बाहर आता है, crept out. Okay, बाहर निकलना, sleeping out and crept up to the bed. अब वो crept, मतलब रेंगते हुए उसकी बेड तक जाता है. किसकी? अनिल की बेड तक. Then Anil was sleeping peacefully. अनिल बढ़िया शांति से सो रहा होता है. His face was clear and unlined. उसका face बिल्कुल क्लियर था. एंड अनलाइन, अनलाइन मीन्स विदाउट स्ट्रेस, विदाउट टेंशन. दो ही हैड अ स्मॉल बंडल ऑफ नोट्स, दो ही हैड अ स्मॉल बंडल ऑफ नोट्स एंड अ थीफ विद हिम बट स्टील देर वॉज नो लाइन ऑफ एनी स्ट्रेस ऑन हिज हेड. लेकिन फिर भी उसके दिमाग पे, उसके सर पे बिल्कुल भी एक छोटा सा स्ट्रेस भी नहीं था. यस अदरवाइज इफ वी वर और यू वर देयर, अगर आप या हम में से वहाँ कोई होते, सो माइट बी स्ट्रेस्ड. यस उतना पैसा अगर अपने पास होता उस समय के हिसाब से, तो शायद हम शांति से ना सोते. यस बट हियर अनिल वॉज वेरी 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 काइंड एंड व्हाट कैन से इजी गोइंग पर्सन. यस सो देयर ही वॉज without stress, he was sleeping peacefully, he was in sound sleep, we can say. Yes, he was in sound sleep, sleeping peacefully, his face was clear, unlined, that means without stress, koi bhi stress uske upar nahi tha. Even I had more marks on my face, though mine were mostly scars. But here he says, though there were not lines on his face, on the face of Anil, but there were more lines on the face of thief Hari Singh. लेकिन Hari Singh के face पे बहुत सारी lines थे. Why? Because he was stressed. उस समय stress में था, tension में था, whether he would succeed or not, whether he would catch red-handed or not. So whatever, means all these things were going on in his mind, and that's why he was a bit stressed, lined. ओके दो दीज वर मोस्टली स्कार्स. भले उसके चेहरे पे जो लाइंस दिख रही थी वो स्कार्स की थी, जख्म वगैरह की थी, बट स्टिल हियर ही सेड यस देर वर मार्क्स ऑन माय फेस, मेरे चेहरे पे कुछ मार्क्स थे, निशान थे जो स्ट्रेस दर्शा रहे थे. सो देन लेट्स सी व्हाट हैपेंस देयर, वेदर ही सक्सीड और नॉट. ओके देन माय हैंड स्लाइड अंडर द मैट्रेस. उस मैट्रेस में धीरे से अपना हाथ डालता है. सर्चिंग फॉर द नोट्स दैट बंडल ऑफ नोट्स. व्हेन फाउंड देम, और जैसे ही मुझे वो नोट मिले, आई ड्रीव देम आउट विदाउट अ साउंड. ड्रीव देम आउट, ही टुक देम आउट, टुक ऑल द मनी आउट फ्रॉम देयर विदाउट अ साउंड, बिना आवाज किए. जैसे हमने देखी थी कि ही वॉज वेल एक्सपीरियंस्ड एंड वेरी सक्सेसफुल हैंड, सो ही डीड इन द सेम वे विदाउट मेकिंग साउंड. ही ड्रीव आउट ऑल द मनी. एंड व्हाट हैपन दैट टाइम, अनिल साइड इन हिज स्लीप एंड टर्न्ड ऑन हिज साइड टूवर्ड्स मी. At the same time, Anil sighed, गहरी सांस लेता है in his sleep and turned on his side. और इसकी तरफ वो turn होता है towards the thief. I was startled and quickly crawled out of the room. He was startled.
थोड़ा ये दचक जाता है, यस स्टार्टल, स्टार्टल मतलब थोड़ा शॉक लगे जैसे, जैसे हिचकिचाए जैसे होता है. यस ही वॉज स्टार्टल, ही वॉज स्टार्टल एंड क्रॉल्ड आउट ऑफ द रूम, क्रॉल्ड आउट ऑफ द रूम क्विकली, और क्विकली वहाँ से क्रॉल आउट हो जाता है, रेंगते हुए बाहर आ जाता है इन द बालकनी. ओके देन देखो क्या होता है, अब तो पकड़ा नहीं गया अभी तक, बालकनी में भी आ गया पैसा लेकर. देन व्हेन आई वाज ऑन द रोड, अब ये बाहर निकल गया. यस ही केम ऑन द रोड, आई बिगैन टू रन, व्हेन ही केम ऑन द रोड ही बिगैन टू रन, फिर भागने लगा. व्हाई, बिकॉज बिकॉज ही हैड टू कैच दिस ट्रेन, द 10:30 ट्रेन, 10:30 ट्रेन. ओके ही हैड टू कैच टू ही, सो ही started running and then I had the notes at my waist held there by the string of my pajamas and he kept the money or he tied the money around his neck. ओके अपने सॉरी अराउंड इज वेस्ट, उसकी जो कमर थी, कमर में जो पायजामा का जो स्ट्रिंग था, नाड़ा था, उस नाड़ा से अपनी कमर को वो पैसे बांध देता है, दैट बंडल, बंडल ऑफ नोट. ओके सो ही हैड द नोट्स एट माई वेस्ट, अपने वेस्ट में कमर में बांध के रख देता है, हेल्ड देयर बाय द स्ट्रिंग ऑफ माई पायजामास. आई स्लोड डाउन टू अ वॉक एंड काउंटेड द नोट्स, देन आफ्टर सम वॉकिंग सम डिस्टेंस, रनिंग सम डिस्टेंस, ओके सॉरी आफ्टर रनिंग सम और आफ्टर एट सम डिस्टेंस, एट सम डिस्टेंस कुछ दूरी के बाद, देन ही स्लोड डाउन, फिर अपने उसने अपनी स्पीड कम किया, ही स्लोड डाउन हिमसेल्फ एंड देन काउंटेड द नोट्स, और फिर उसने पैसे काउंट किया, काउंट किया तो देखो कितना रुपया था उसमें, 600 rupees इन 50s, इन 50s, ओके मतलब 50 rupees की नोट्स थी. ओके नोट्स 50 rupees की एंड ओवरऑल देयर 600 rupees, 600 rupees. That means only 12 notes were there, and that's why it is called a small bundle. Small bundle of notes. Small bundle of notes. Why? Because there were only 12 notes. 12 notes of 50 rupees. 50 rupees ki 12 नोट थी एंड ओवरऑल देर वर 600 rupees दैट ही काउंटेड. आई कुड लीव लाइक एन ऑयल रिच अरब फॉर अ वीक और टू एंड देर ही सेज, बिकॉज क्योंकि उस समय की बात है, बहुत पुरानी बात होगी ये, और इसलिए उसने कहा है कि ये 600 rupees में, 600 rupees में वो कैसी लाइफ जी सकता था, लाइक एन ऑयल रिच अरब. अब तुम अरब के व्यक्तियों को जानते ही हो कि अरब के व्यक्ति के पास ऑयल वाले जो होते हैं, उनके पास पैसा बहुत होता है, और कैसे एकदम लग्जरियस लाइफ वो जीते हैं. सो देम सेम हियर ही सेज ही कुड लिव लाइक अ प्रिंस विद दिस 600 rupees फॉर अ वीक और टू, एक हफ्ते के लिए या फिर दो हफ्ते के लिए वो एक अमीर आदमी की तरह, एक प्रिंस की तरह वो जिंदगी जी सकता है, ऐसा वो कहता है. मतलब 600 रुपये में, तो इससे तुम इमेजिन कर सकते हो कि कब की बात होगी, बहुत पुरानी बात होगी कि जिसमें वो 600 रुपये में एक या दो हफ्ता वो एक प्रिंस की तरह वो जी सकता था, एक रिच ऑयल अरब की तरह. यस सो नाउ लेट्स सी अब क्या करता है वो 600 रुपये के साथ. लेट्स सी व्हेन आई रीच द स्टेशन, नाउ ही रीच द स्टेशन एज ही डिसाइडेड टू कैच द ट्रेन 10:30 express टू गो टू लखनऊ. सो देन ही रीच द स्टेशन, आई डिड नॉट स्टॉप एट द टिकट ऑफिस, ही डिड नॉट स्टॉप एट द टिकट ऑफिस, वो टिकट ऑफिस के पास भी नहीं रुकता है. एंड व्हाई, रीजन इज गिवन देयर, आई हैड नेवर बॉट अ टिकट इन माई लाइफ, द थीफ हैड नेवर बॉट अ टिकट, इस थीफ ने कभी भी टिकट नहीं लिया था, नेवर इन हिज लाइफ, पूरी जिंदगी भर में कभी उसने टिकट नहीं लिया था. एंड दैट्स वाई दैट नाइट टू ही डिड नॉट स्टॉप हिमसेल्फ एट द टिकट ऑफिस, इसलिए टिकट ऑफिस के पास नहीं रुकता है, डायरेक्टली ही डैश्ड स्ट्रेट टू द प्लेटफॉर्म, डायरेक्टली ओके डैश टू द प्लेटफॉर्म के ऊपर उधर वो डायरेक्ट भाग जाता है. द लखनऊ एक्सप्रेस वॉज जस्ट मूविंग आउट, द लखनऊ एक्सप्रेस ओके जस्ट मूविंग आउट, बिल्कुल जस्ट भाग ही रही थी, निकल ही रही थी. ओके
and the train had still to pick up speed. Pick up speed. Okay. The train had still to pick up speed means it was slow. The train was slow. Train bahut slow thi. Okay. Just nikal rahi thi. And that's why it was slow. That I should have been able to jump into one of the carriages. Means it was so slow that the thief could board on any one of the carriages. किसी भी कैरिज में वो जंप करके बोर्ड हो सकता था, इतनी धीमे वो चल रही थी. सो लेट सी वो जंप करता है या नहीं करता है. बट आई हेजिटेटेड बट द थीप डिड नॉट बोर्ड ऑन द ट्रेन. ही डिड नॉट जंप इनटू वन ऑफ द कैरिजेस. फॉर सम रीजन आई कांट एक्सप्लेन. और यहां उसने कहा कि कुछ तो भी वजह थी. सम रीजन्स वर देयर दैट ही कुडंट एक्सप्लेन. वो एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा था. ऐसे कुछ कारण थे जिस वजह से वो हेजिटेशन फील कर रहा था टू बोर्ड ऑन द ट्रेन. एंड आई लॉस्ट द चांस टू गेट अवे. एंड दिस वे ही लॉस्ट द चांस टू गेट अवे, टू रन अवे टू लखनऊ. लखनऊ भागने का जो लास्ट चांस था वो उसने गंवा दिया. सो व्हाई वी विल सी इन आवर नेक्स्ट वीडियो लेक्चर. ओके गाइस, आई होप यू हैव अंडरस्टूड अप टू हियर वेरी वेल हाउ ही रॉब्ड द मनी. देन ही वेंट टू रेलवे स्टेशन विद हिज प्लान बट ही हेजिटेटेड टू बोर्ड ऑन द ट्रेन. व्हाई वी विल सी इन आवर नेक्स्ट वीडियो लेक्चर. So guys, see you soon. Bye bye. Keep watching the videos and enjoy the classes.